अच्छा चल के दिखाओ, चल के दिखाएगा भाई बाबू, ये चल के दिखाएगा, ये बात ये बात ये बात ये बात चल के दिखाएगा भाई। हाँ बजरंगबली, जय बजरंगबली। भाई ये वही बच्चा है जो फर्स्ट डे आप लोग देख सकते हैं इसकी कैसी कंडीशन थी। शुक्रिया जी। और आज तकरीबन इसको 1 महीने के अराउंड हो गया। ये वही है, नगला मेगा फार्म से केस रेस्क्यू किया था और रेस्क्यू करने के बाद इसकी एक बार कंडीशन ऐसी हो गई थी, बिल्कुल डेड हो चुका था और हमें लग नहीं रहा था कि शायद बच भी पाएगा। शायद ये सब ऊपर वाले की दुआओं, ऊपर वाले के आशीर्वाद और आप सबकी दुआओं का रिजल्ट है जो ये आज बच्चा बिल्कुल ठीक हो चुका है। और इसके दोनों हाथों की सर्जरी हुई थी। जब भी हमारे पास कोई इस तरह का केसेज आता है, सिचुएशन आप लोगों को पता है कैसी होती है। और जोगिंदर राणा एकेडमी का दिल से थैंक यू कि जिन्होंने इस बच्चे को अडॉप्ट किया और इसकी पूरी टेक केयरिंग, जो भी एक्सपेंसेस की रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्होंने ली थी कि पवन इसकी सेवा